गुड मॉर्निंग। शाहगंज प्रोफेसर कॉलोनी गौरव टाइपिंग सेंटर में हम अभी हैं। यहाँ पे आपका सीआरपीएफ, बीएसएफ और बहुत सारे टाइपिंग का भी टेस्ट चल रहा है और प्रैक्टिस भी चल रहा है साथ में। तो देखिए अभी यहाँ पे जो मेन फोकस जो किया जा रहा है सीआरपीएफ और बीएसएफ, तो इसके बारे में हम आपको आज बताते हैं। स्पीड और एरर की चर्चा पहले करते हैं। तो इसमें देखिए सबसे पहली बात है कि स्पीड की बात है, तो यहाँ पे देखिए दोनों में आपका 35 वर्ड पर मिनट टाइपिंग स्पीड मांगता है सीआरपीएफ में और बीएसएफ में। लेकिन एरर जो देता है 5%, मतलब 15 गलती माफ। 350 वर्ड में 15 गलती माफ रहता है। लेकिन यहाँ पे आपको सीआरपीएफ आपको जो टाइपिंग जो टेस्ट लेता है, यहाँ पे जो 350 वर्ड हम टाइप करते हैं, तो यहाँ पे आपको जो 17 गलती माफ हुआ। यदि इसके बाद एक गलती हम यदि ज्यादा करते हैं तो वहां पे क्या करता है एरर, 10 वर्ड आपका सही करता है। लेकिन बीएसएफ में ऐसा नहीं है। ये आपको 35 का स्पीड, 5% एरर जो देता है, 17 गलती माफ, उतना पे आपको क्वालिफाइंग नेचर बना लेता है रिजल्ट आपका। इसके बाद देखिए, तो सबसे पहली बात यहाँ जो सीआरपीएफ हो गया, बीएसएफ हो गया, इसमें जो टाइपिंग जो टेस्ट लेता है, तो इसमें आपको हर एग्जाम की अपेक्षा इसमें आपको ये सिस्टम पे कंटेंट नहीं रहता है। इसमें आपको इस तरह का मैटर देगा पेपर से। ये पेपर में देखिए आपको 350 वर्ड आपको लिमिट रहेगा और वो वर्ड आपको टाइप करना है। 350 वर्ड पेपर से मारना है। तो ध्यान दीजिएगा, सीआरपीएफ में आपको जो क्राइटेरिया है वहां आपको बैक स्पेस बंद रहती है। मतलब हम टाइपिंग कर रहे हैं, जिससे देखिए एग्जाम्पल, हम अभी सिस्टम पे बैठे हुए हैं, यहाँ हम ओपन कर लिए एप्लीकेशन। इसके बाद यहाँ देखिए हम कुछ वर्ड टाइप करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले टाइप कर रहे हैं GAURA, भी हम टाइप कर दिए। यदि हम गलत हो गया यहाँ पे कुछ कंटेंट, यहाँ पे लेटर, यहाँ हमको क्या होता है कि बैक स्पेस काम सीआरपीएफ में नहीं करता है, लेकिन आपको बीएसएफ में आपको यहाँ पे बैक स्पेस हर जगह काम करता है। तो देखिएगा सीआरपीएफ में टाइपिंग टेस्ट में वहां आपको बैक स्पेस से कोई दोस्ती नहीं रहेगा। बैक स्पेस आपको यूज करना ही नहीं है, समझ गए। इसके बाद बीएसएफ में आपको बैक स्पेस देता है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, बशर्ते यहाँ पे आपको देखिए हम लोग अब टेस्ट जो चल रहा है, प्रैक्टिस भी चल रहा है सीआरपीएफ का और बीएसएफ का। यहाँ देखिए अपना ऐसा कंटेंट अपना बना के रखे हैं सीआरपीएफ का, बीएसएफ का, चाहे सीएसएफ का। यहाँ पे आपको पेपर से टाइपिंग टेस्ट होता है, प्रैक्टिस भी होता है। ये कंटेंट हम देते हैं अपना एप्लीकेशन पे, बैक स्पेस बंद करवा कर टेस्ट लगाते हैं। इसके बाद बीएसएफ के लिए भी आपको है तो बैक स्पेस अलाउ करवाते हैं। यहाँ देखिए आपको सबसे पहली बात, टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए आपको तो एग्जाम मांग रही है 35 का स्पीड, लेकिन कम से कम हम लोग को स्पीड लेकर चलना होगा 45 वर्ड पर मिनट हमको स्पीड कम से कम लेकर चलना है। तब वहां पे आपको एग्जाम में 35 वर्ड पर मिनट टाइपिंग टेस्ट हम लोग देख पाएंगे और क्वालिफाइंग करेंगे। तो इसके लिए ध्यान दीजिएगा। सबसे पहली बात, स्पीड बढ़ाने के लिए तो हम लोग देखिए सब लोग टाइपिंग का प्रैक्टिस करते हैं, टेस्ट भी मारते हैं, लेकिन वहां पे बहुत सारे कैंडिडेट को निगेटिव हो जाता है। तो निगेटिव सबसे पहले कंट्रोल करने के लिए देखिए, उसके लिए हम एक स्पेशल यहाँ पे पेज बनाए हैं, लेसन बनाए हैं। इसमें देखिए बहुत सारे आपको वर्ड यहाँ बता रहा है। तो वर्ड जो आपको बता रहा है यहाँ पे देखिए, कंटिन्यू आपको यहाँ फ्लैट से स्टार्ट करते हैं वर्ड को, यहाँ आप कंटिन्यू प्रैक्टिस करते जाते हैं, यहाँ से अंडरस्टैंडिंग राज कर देते हैं। तो इस तरह से जो वर्ड हम लोग बनाए हैं, छाटे हैं, और ये पूरा वर्ड को कम से कम हमको डेली कम से कम 1 घंटा जो है ना, 1 घंटा हमको समय डेली देना है इस वर्ड पे। इसके बाद देखिए ये जो आपको दिखा रहा है 26 लेटर ए से लेकर जेड तक जो दिखा रहा है, ये पूरा कम से कम इसको 100 टाइम मारना है। इसके बाद ये जो दिखा रहा है द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओपन राइट ओवर लेजी डॉग, इसको भी कम से कम 100 टाइम मारना है। इसको कम से कम हमको तो 1 घंटा मिनिमम समय देना है, समझ गए। इसके बाद देखिए ये पूरा वर्ड पे 10 मिनट समय हमको नहीं देखना, लेकिन कंटिन्यू हमको 1 घंटा प्रैक्टिस करना है सिर्फ वर्ड पे। इसके बाद 26 लेटर हो गया, मिक्स सेंटेंस हो गया, जो ये पूरा जो वर्ड जो दिया हुआ है दोनों लाइन में, समझ गए ना। ये दोनों लाइन को आपको कम से कम इतना प्रैक्टिस करना है कि आपका हाथ दर्द कर जाना चाहिए।
इतना प्रैक्टिस आपको करना है, इतना फास्ट फिंगर चलाना है, क्योंकि इस पे जितना फास्ट आपको फिंगर स्पीड रहेगा ए से लेकर जेड तक में, उतना ही फास्ट आपको इस सेंटेंस में हो जाएगा। ये द क्विक फ्रॉम लेजी डॉग में, और इसके बाद इस पे जितना फास्ट रहता है तो ये पूरा वर्ड पे स्पीड फास्ट होगा। यदि इस पे जितना फास्ट आपका फिंगर रहेगा तो उसके बाद देखिए यहाँ पे ये दो पैराग्राफ बना दिए हैं। ये दोनों पैराग्राफ को हमसे कम ज्यादा नहीं तो 2 से 3 बार हमको डेली प्रैक्टिस करना है, समझ गए। इसके बाद देखिए जब भी हम पेपर से हम लोग टाइपिंग करेंगे तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि टाइपिंग करते वक्त स्क्रीन, टाइपिंग करते वक्त हम आपको बता रहे हैं स्क्रीन, ये डेस्कटॉप और कीपैड कभी नहीं देखना है। सिर्फ यहाँ कंटेंट को सीधा रखिए और यहाँ कंटेंट को देखकर कंटिन्यू आप फिंगर बैठा लीजिए। ASDF बीच में यहाँ से देखिए 2 बटन छोड़ देना है, G और H को राइट हैंड से एफएसटॉप छोड़ देना है, सेमीकोमा से LKJ, समझ गए। तो यहाँ पे सबसे पहले ये फोकस करना है। इसके बाद टाइपिंग करते वक्त यहाँ सामने कंटेंट पेपर रखा हुआ है, पेपर से हम लोग देख कर टाइपिंग करेंगे और टाइपिंग करते वक्त स्क्रीन और कीबोर्ड कभी नहीं देखेंगे, समझ गए। और देखिए अभी देखिए सीजीएल का टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होने वाला है और LDC का भी टाइपिंग टेस्ट भी स्टार्ट होने वाला है। और यहाँ से बहुत सारा टाइपिंग अभी जस्ट देखिए 20 तारीख से आपको परसों से DRDO का टाइपिंग हो रहा है एग्जाम में, कंपटीशन में 20 से 27 तक। तो इस एलो का भी टाइपिंग टेस्ट चल रहा है। अभी देखिए DRDO का 100 कैंडिडेट यहाँ से लगभग टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं। दिल्ली सबका सेंटर दिया है तो सबका बहुत अच्छा स्पीड भी होगा। हमको पूर्ण विश्वास है कि यहाँ जितने भी कैंडिडेट एग्जाम में देने जा रहे हैं सब कैंडिडेट टाइपिंग क्वालिफाई कर जाएंगे। और आप लोग भी बहुत जल्दी से जल्दी आप लोग यहाँ क्लास ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप लोग अपना रिजल्ट सुनिश्चित करें। बाकी देखिए बहुत सारे देखिए अभी आपको ये सीजीएल हो गया, LDC हो गया, डाटा एंट्री हो गया, ये लोग अभी सब कंप्लीट किए हैं। यहाँ देखिए बैनर भी लगा हुआ और बहुत सारे अभी अंदर में भी है बैनर लगा हुआ। तो आप लोग जितना जल्दी आप लोग टाइपिंग अपना क्लास ज्वाइन करके अपना रिजल्ट सुनिश्चित करें। बाकी के लिए अगले वीडियो पर ध्यान दीजिए।